हेलो फ्रेंड, एक बार फिर से स्वागत है हमारे चैनल एसके ऑटोवर्क्स में। तो फ्रेंड, ये जो सेल्फ है इसमें से बहुत ही ज़्यादा आवाज़ आ रही है। जैसे कि मैं आपको एक और वीडियो में दिखा दूँ। ये जो सेल्फ है स्प्लेंडर बाइक की है, जो कि जैसे आप सेल्फ का बटन दबा रहे थे फ्रेंड, तो आपका जो सेल्फ था वो तो स्टार्ट हो जा रहा था, बट बहुत ही ज़्यादा गंदी तरीके से इसमें आवाज़ आ रहा था। तो आखिर इसको खोल के देखेंगे इसमें प्रॉब्लम क्या है। तो सबसे पहले इसकी एक बार मैं आपको जो आवाज़ इसकी है आवाज़ सुना देता हूँ। उसके लिए मैंने एक बैटरी ले रखा है, जो कि ये वाला जो वायर है आपको प्लस में ऐड करना है यहाँ पे, और अर्थ किसी पे भी बॉडी में दे देना है। अब सुनोगे फ्रेंड, इसकी जो आवाज़ है बहुत ही गंदी तरीके से आ रही है, बहुत ही ज़्यादा साउंड कर रहा है। तो इसको खोल के देखते हैं आखिर प्रॉब्लम क्या है फ्रेंड। तो सबसे पहले आपको ये जो 3 नट आपको दिख रहा है फ्रेंड, 1 2 3, ये तीनों नट को खोल लेना है। अगर आपके पास पेचकस है तो पेचकस की सहायता से खोल सकते हो, नहीं तो अगर ये बीट होगा तो फ्रेंड इसके सहायता से भी आप इसको खोल सकते हो। जिस तरीके से मैं इस वीडियो में दिखा रहा हूँ सेम आपको वैसे करना है। क्योंकि फ्रेंड 1% ये होता है 1 वे की आवाज़, बट ये 1 वे की आवाज़ नहीं थी, मैंने चेक किया है। 1 वे इसका लगभग ठीक था। यहाँ तक मैंने दूसरा भी 1 वे चेंज करके देखा, नया भी 1 वे लगा, फिर भी ये आवाज़ थी। लास्ट में मैंने मोटर खोला तो ये मोटर में आवाज़ सेम वैसी आ रही थी जैसे बाइक में आ रही थी। इसकी जो देखोगे फ्रेंड, ये जो आर्मेचर अगर मैं आपको दिखाना चाहूँगा तो आप देखोगे आर्मेचर भी लगभग इसका ठीक ही है। ठीक है, बैरिंग के प्ले देखते हैं तो बैरिंग के प्ले भी लगभग ठीक है। ये लगभग आपको ठीक है। आप देखते हैं मैग्नेट, कहीं मैग्नेट ये होता है फ्रेंड किसी किसी बाइकों में टूट जाता है। तो मैग्नेट भी अगर देखा जाए तो मैग्नेट आपका यहाँ से ठीक है, मैग्नेट भी ठीक है इसका। अब इसका कार्बन देखते हैं तो फ्रेंड आप देखोगे इसका जो कार्बन है ये भी बिल्कुल ठीक है। तो इसकी जो प्रॉब्लम है वो भी मैं आपको दिखाऊंगा कि आखिर इसमें प्रॉब्लम क्या आ रही है। अब देखो फ्रेंड, अंदर आप देखोगे एक बार मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये जो गराड़ी है ये वाला, यहाँ से एक बार दिख रहा होगा आपको, और नंबर आता है इसको खोलने के लिए। तो इसको खोलने के लिए आपको ये वाला पेच खोलना पड़ेगा। ये वाला पेज खोल दिया हमने। अब इससे ये हुआ फ्रेंड कि ये जो है यहाँ से धीरे धीरे ये लूज हो जाएगा। ये लगभग धीरे धीरे लूज हो गया। तो इसको निकालने के लिए सबसे पहले आपको ये जो लॉक है ये लॉक निकालना पड़ेगा। उसके बाद गराड़ी, फिर उसके बाद ये जो है ढक्कन, दोनों आपस में जो जुड़ रखा है ये ओपन हो जाएगा। तो गाइस आप देखोगे इसका जो लॉक था हमने निकाल दिया है। उसके बाद ये वाला जो गराड़ी है आपका, ये आपको निकाल देना है। टाइमिंग चेन वाला जो होता है आपका, जो सेल्फ का जो होता है चैन उसका। उसके बाद धीरे धीरे आपको ये निकालना है। अब आप देखो फ्रेंड, ये जो है यहाँ पे जो बूश होता है ये बिल्कुल ही सूख रखा है। ये वाला दिखाना चाहूँगा एक बार आपको। अगर ये बूश सूख जाए यहाँ से तो ये प्रॉब्लम आ सकता है। प्लस में यहाँ पे आपको हल्का सा ग्रीसिंग करना है। ये जो आवाज़ है सेम आपको यहीं से आ रहा है फ्रेंड, ठीक है। तो आपको यहाँ पे ग्रीसिंग कर देना है। इसमें कोई कुछ फॉल्ट नहीं था फ्रेंड, सिर्फ और सिर्फ आवाज़ के लिए हमने ये मोटर खोला है। आपका कार्बन भी ठीक था। अगर कार्बन ख़राब होता तो आपको जो सेल्फ है ये लोड नहीं उठाती, ठीक है। तो आपको यहाँ से ग्रीसिंग करना है, क्योंकि सेल्फ आपका प्रॉपर ठीक काम कर रहा है। इसमें जो प्रॉब्लम थी आवाज़ की थी, तो हम आवाज़ के लिए ही खोल रहे थे इसको। तो हमें यहाँ पर ग्रीसिंग करना है, उसके बाद आपको लगाना है। तो ग्रीसिंग कर लेता हूँ पहले फ्रेंड। उसके लिए हमने ये जो ग्रीस होता ले लिया हमने। उसके बाद जैसे कि मैं आपको बताया था, जहाँ जहाँ बताया था सेम वहाँ पे करना है। एक तो आपको यहाँ पे करना है जहाँ पे ये जो गराड़ी होती है आपको निकलता है। क्योंकि फ्रेंड ये होता क्या है कि बहुत ही कम खोला जाता है, और ये जो प्रॉब्लम है बहुत ही कम बाइकों में आता है। लेकिन जब आता है तो बिल्कुल ये बाइक की जो सेल्फ है उसको ख़राब कर देता है, डैमेज कर देता है। तो आपको सेम यहाँ पे भी ग्रीस लगा देना है, जैसे कि मैं आपको बताया था, ठीक है फ्रेंड।
2 जगह लगा दिया है। एक और जगह आपको लगाना था, जो बूस्ट जो मैं आपको दिखा रहा था, यहाँ पे भी आपको अच्छी तरीके से ग्रीस लगाना है। ये लगभग कंप्लीट हो चुका है। इसको सेम वैसे आपको कंप्लीट करना है जैसे कि मैं आपको खोल के दिखाया था। ये जो बूस्ट है फ्रेंड आपको यहाँ पे लगा देना है जैसे कि हमने ये वाला निकाला था, ठीक है। उसके बाद आपको ये वाला जो गराड़ी है आपको यहाँ पे लगा देना है। दोनों साइड में ग्रीसिंग कर लेना है। इस साइड ये वाला आ गया है, ठीक है। उसके बाद सेम आपको वैसे लगा देना जैसे आपने ये वाला जो कवर जो निकाला था आपने, तो हम जो है फ्रेंड वैसे ही फिट करेंगे जैसे हमने निकाला था। ये लगभग हो चुका है फिट। उसके बाद एक पेच भी आपने खोला था, जो कि हम इसमें पेच लगा लेते हैं। ये वाला टाइट हो चुका है। उसके बाद आपको करना क्या है फ्रेंड, आप देखोगे ये जो कार्बन है ये भी लगभग ठीक है, इसका जो कार्बन है, तो हमें कार्बन को चेंज नहीं करना है क्योंकि ये जो कार्बन है एक और ठीक है। सेम आपको अब दोबारा से वैसे फिट कर देना है। फिट करते वक्त एक बात ध्यान रखें फ्रेंड, यहाँ पे भी आपको हल्का सा ग्रीसिंग कर लेना है। ये जो मैग्नेट वाला जो अंदर वाला हिस्सा है ये वाला अंदर ही लगता है, तो इसको अच्छे से पहले क्लीन कर लेते हैं। उसके बाद ग्रीसिंग करके आपको दोबारा से फिट कर देना है। तो गाइस लोग जहाँ पे हमें ग्रीसिंग करना था हमने कर दिया है। अब समय आ चुका है इसे कंप्लीट करने का। तो सेम आपको वैसे ये जो स्प्रिंग है आपको यहाँ पे लगा देना है। अब नॉर्मल फ्रेंड जब भी आप काम करते हो तो ये जो स्प्रिंग लगा के जो आर्मेचर लगाते हैं जब ये वाला, तो आपको बहुत ही ज़्यादा दिक्कत होता है। तो एक आसान सा मैं आपको उपाय बताऊँगा जिसको किसी के सहायता बिना आप ये जो स्प्रिंग है लगा के आर्मेचर आराम से लगा सकते हो। तो आपको करना कुछ नहीं, ये जो स्प्रिंग है आपको वैसे लगा देना है। उसके बाद ये जो कार्बन था फ्रेंड आपको सेम वैसे लगा देना है। अब जो आपको चिमटा आता है जिसकी जो बैटरी वाला ये वाला, इससे आपको ये वाला जो गाइस सेम आपको कुछ इस तरीके से दबा देना है। बिल्कुल बीच में नहीं होना चाहिए, नहीं तो आर्मेचर जाएगा नहीं, ठीक है। सेम वैसे आपको इस साइड भी आपको वैसे कर लेना है। जैसे मैं आपको वीडियो में दिखाते चल रहा हूँ फ्रेंड। तो आप देखोगे फ्रेंड लगभग जो हमारे दोनों तरफ का जो कार्बन है चिमटे से अच्छे तरीके से हमने दबा दिया। अब जो है ये जो आर्मेचर है इसको आपको बिल्कुल बीच में एक्यूरेट लेके कुछ इस तरीके से दबा देना। उसके बाद ये हटा देना। आप देखोगे बिना किसी की सहायता से फ्रेंड आपने ये जो आर्मेचर था हमने बिठा दिया, ठीक है। ये बिल्कुल फ्री है यानी कि टाइट है। उसके बाद आपको यहाँ पे भी ग्रीस लगाना है हल्का सा। उसके बाद आपको जो कैप था इसका जो ढक्कन था ये वाला हमने अच्छी तरीके से इसको क्लीन करके इसको अच्छी तरीके से हमें लगा देना है। ठीक है फ्रेंड, तो इसको हम टाइट कर लेते हैं। उसके बाद मैं आपको उससे एक बार स्टार्ट करके दिखाता हूँ क्या प्रॉपर चालू हो रहा है, क्या वही आवाज़ है या उसमें सुधार हुआ है। तो गाइस एक बार दोबारा से हमने इसे अच्छी तरीके से कंप्लीट कर दिया, ठीक है। उसके बाद हम इसे एक बार दोबारा से चेक करेंगे। तो ये आपको प्लस वाले पे लगाना है और आपको बॉडी में कहीं पे भी अर्थ दे देना है। आप देखोगे फ्रेंड इसकी जो आवाज़ है बिल्कुल ही साइलेंट हो चुका है, क्योंकि जो पहले का जो आवाज़ था बहुत ही ज़्यादा गंदी तरीके से आ रहा था, बट इसमें भी अभी भी थोड़ा सा आवाज़ है। अब ये होगा क्या कि धीरे धीरे जैसे आप 2-4 बार सेल्फ दोगे ये जो आवाज़ है धीरे धीरे कम हो जाएगी, क्योंकि ये जो ग्रीस है फ्रेंड
धीरे धीरे मिक्स हो जाएगा फ्रेंड। एक बार दोबारा से मैं आपको इसकी जो आवाज़ है आपको सुनाना चाहूँगा। तो लगभग इसकी जो आवाज़ था फ्रेंड पहले वाला बिल्कुल ही बंद हो चुका है फ्रेंड, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने मोटर की अच्छी तरीके से ग्रीसिंग वगैरह कर सकते हो, जिससे कि जो है ये आवाज़ है बिल्कुल साइलेंट हो जाएगी। तो फ्रेंड कैसा लगा हमारा वीडियो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाला लेटेस्ट वीडियो आपको मिलता रहे। तब तक के लिए मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।